नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आपका आप ही के अपने चैनल वाजिद 11 पॉडकास्ट में। तो आज बात करेंगे बीएस लीग के 21st मैच की, जो कि होबार्ट हरिकेन वर्सेस ब्रिस्बेन हीट के बीच में खेला जाएगा। मैच की बात करने से पहले मैं आपको बता दूं कि आप अगर अभी तक हमारे टेलीग्राम चैनल से नहीं जुड़े हैं तो आप बहुत कुछ मिस कर रहे हैं। कल जो 2 मैच थे उनकी एक मैच की टीम तो मैंने अपने वीडियो बना दी थी यूट्यूब पर, और जो सेकंड मैच था उसकी मैं वीडियो नहीं बना पाया था, तो वो मैंने अपने टेलीग्राम ग्रुप में शेयर कर दी थी। उनमें से जो फर्स्ट टीम, जो 2 टीम मैंने स्मॉल लीग की दी थी, उसमें से फर्स्ट टीम ने अच्छे खासे पॉइंट अर्न किए हैं, और सेकंड टीम ने भी। स्मॉल लीग की बात करें तो 1 किया है सेकंड टीम के साथ भी, जिसने ज्वाइन किया उन्होंने। ये फर्स्ट टीम के जो पॉइंट्स हैं मैं आपको शो कर देता हूँ। लगभग सभी प्लेयर ने अच्छे खासे पॉइंट दिए हैं, अगर 2 प्लेयर को छोड़ दे, व्यू वेब्स्टर और केन रिचर्डसन को, तो। और जो मैच की रिपोर्ट होगी जो भी, वो भी आपको मैं टेलीग्राम ग्रुप पर ही प्रोवाइड करूँगा, तो आप टेलीग्राम ग्रुप से ज़रूर जुड़ जाए। टेलीग्राम ग्रुप का जो लिंक है वो मैंने अपने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, वहाँ से आप क्लिक करके टेलीग्राम ग्रुप में जुड़ जाएँ। और कल जो सुपर स्मैश के मैचेस खेले जाएंगे और जो रणजी ट्रॉफी के मैचेस खेले जाएंगे, उनकी टीम मैं अपने टेलीग्राम ग्रुप में ही प्रोवाइड करूँगा। और ऑस्ट्रेलिया वर्सेस न्यूजीलैंड की जो टीम होगी वो भी मैं अपने टेलीग्राम ग्रुप में ही प्रोवाइड करूँगा, तो आप टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ जाएं। तो आइए इस मैच की बात करते हैं। अगर इस मैच की बात करें तो ये मैच कल 1:40 दोपहर में खेला जाएगा, जो कि बेली रे ओवल होबार्ट के होम ग्राउंड यानी होबार्ट में खेला जाएगा। यहाँ पर जो लास्ट मैच खेला गया था वो मेलबोर्न रेनेगेड वर्सेस होबार्ट हरिकेन के बीच में खेला गया था। इसमें से जो लास्ट मैच जो हुआ था वो चेज मैच हुआ था। इसमें से मेलबोर्न रेनेगेड ने 147 रन का स्कोर किया था, वहीं हरिकेन ने चेजिंग में रहते हुए 148 रन बनाकर मैच को चेज करके वन कर लिया था। वहीं अगर बॉलिंग की बात करें तो बॉलर को भी अच्छा खासा ये पिच मदद करता है। पिच वैसे न्यूट्रल है, फिर भी बॉलर को अच्छे खासे यहाँ पर अब बॉलर आपको अच्छे खासे पॉइंट स्कोर करते आपको दिख जाएंगे। यहाँ पर लास्ट मैच में जो स्पिनर ने विकेट लिया वो 7 है, और पेसर्स के द्वारा जो विकेट लिया वो 6 है। अगर एवरेज फर्स्ट इनिंग के स्कोर की बात करूँ तो वो 182 का है, और सेकेंड इनिंग का जो एवरेज स्कोर है वो 167 का है। हाईएस्ट टोटल की बात करूँ तो 213 का है, और जो लोवेस्ट टोटल यहाँ पर बना है, हाईएस्ट जो चेज हुआ वो 161 का है। जो लोवेस्ट डिफेंड हुआ है वो 179 का है। तो यहाँ पर जो मैच होगा उसमें आपको अच्छा खासा स्कोर देखने को मिल जाएगा। तो आपको एक एवरेज टीम बनानी है जिसमें बैट्समैन भी हो, बॉलर भी, और आपको मोस्टली ऑलराउंडर को प्रेफर करना है। अगर अर्ली विकेट चाहते हैं तो आपको ऑलराउंडर अच्छे खासे पॉइंट दे देंगे और आपको स्मॉल लीग में वन करा देंगे। होबार्ट हरिकेन ने जो 13 मेंबर का जो स्क्वाड रिलीज़ किया है उसकी बात करूँ तो एक जो चेंजेस हो सकता है वो है स्कॉट बोलैंड डेब्यू कर सकते हैं कल के मैच में। और जो स्क्वाड रिलीज़ किया उसमें बेन मैकडरमट, कयास अहमद, जॉर्ज बेली, स्कॉट बोलैंड, नाथन एलिस, जेम्स फॉकनर, सेलेब जेवेल, रिली मेरेडिथ, साइमन मिलेनको, डेविड मिलर, क्लाइव रोज, डार्सी शॉर्ट और मैक राइट। मैं बात करूं अगर इनकी प्लेइंग 11 की तो उनमें होने वाले डार्सी शॉर्ट, साइमन मिलेनको, सेलेब जेवेल, बेन मैकडरमट, डेविड मिलर, जॉर्ज बेली, जेम्स फॉकनर, नाथन एलिस, क्लाइव रोज या स्कॉट बोलैंड, दोनों में से एक खेलेंगे। मुझे ज़्यादा चांसेस स्कॉट बोलैंड के लग रहे हैं क्योंकि डेब्यू कर सकते हैं ये कयास अहमद और रिली मेरेडिथ। इंपॉर्टेंट प्लेयर्स की बात करूँ तो इनमें डार्सी शॉर्ट, जिन्होंने कंसिस्टेंट परफॉर्मेंस दिया और आपको बॉलिंग से भी परफॉर्मेंस दे सकते हैं। लास्ट मैच में कुछ खास नहीं कर पाए थे, 0 रन पर आउट हो गए थे। सेलेब जेवेल, साइमन मिलेनको को तो आप ना ही ले तो बेटर है। बेन मैकडरमट, डेविड मिलर को आप ले सकते हैं अपनी टीम में, और बॉलिंग में कयास अहमद और रिली मेरेडिथ को आप अपनी टीम में ले सकते हैं, और जेम्स फॉकनर को बिल्कुल अपनी टीम में ले लें। और ग्रैंड लीग की अगर आप टीम बना रहे तो जॉर्ज बेली को टीम में ज़रूर ले लें। वही बात करूँ अगर ब्रिस्बेन हीट के जो 13 मेंबर का स्क्वाड इन्होंने रिलीज़ किया उसकी, तो क्रिस लिन, टॉम बेंटन, मैक्स ब्रायन, बेन कटिंग, सैम एजर्ट, मैट कूनमैन,
जोश लेलोर, बेन लॉगलिन, जिम्मी पेयरसन, जैक प्रेस्विज, मैट रेंशू, मार्क स्टिगेटी और जहीर खान। अगर जो प्लेइंग 11 आपको पॉसिबल प्लेइंग 11 आपको खेलते हुए दिख सकती है उनकी बात करूँ तो उसमें टॉम बेंटन, मैक्स ब्रायंट, क्रिस लीन, मैट रेंशू, सैम हेजर्ड, जिम्मी पेयरसन, बेन कटिंग, मार्क स्टिगेटी, जोश लेलोर, बेन लॉगलिन और जहीर खान है। अगर इनमें से आपको इम्पोर्टेंट प्लेयर की बात करूँ तो टॉम बेंटन जो कि ओपन आएंगे, मैक्स ब्रायंट भी कल के मैच में आपको अच्छे खासे पॉइंट स्कोर करते दिख सकते हैं, क्रिस लीन, मैट रेंशू। और अगर ऑलराउंडर डिपार्टमेंट से बात करूँ तो बेन कटिंग। और बॉलिंग में से तीनों बॉलर ने एक एवरेज परफॉर्मेंस दिया है, तो इनमें से आप तीनों में से किसी भी दो के साथ में बिल्कुल जा सकते हैं, लेकिन मैं जो प्रेफर करूँगा वो बेन लॉगलिन और जोश लालोर। अब मैं आपको ड्रीम 11 की टीम बता देता हूँ जो मैंने आपके लिए बना के रखी हुई है। मैं विकेट कीपर सेक्शन की बात करें तो टॉम बेंटन, यहाँ से आप चाहे तो बेन मैकडरमॉट के साथ भी जा सकते हैं, चाहे तो आप जिम्मी पेयरसन के साथ भी जा सकते हैं, लेकिन जिम्मी पेयरसन बैटिंग में बहुत लोअर डाउन आ रहे हैं, इसलिए मैं इनके साथ में रिस्क नहीं लेना चाहता। तो टॉम बेंटन या बेन मैकडरमॉट दोनों में से आप किसी के साथ जा सकते हैं। मैंने टॉम बेंटन को अपनी टीम में लिया ताकि थोड़ा क्रेडिट मैनेज हो जाएगा। अगर बैटिंग डिपार्टमेंट में से बात करूँ तो क्रिस लीन, मैक्स ब्रायंट और फिलिप जेवेल। अगर चॉइस की बात करें तो आप जॉर्ज बेली, डेविड मिलर इन दोनों के साथ भी जा सकते हैं। अगर ऑलराउंडर डिपार्टमेंट की बात करूँ तो मैं चारों ऑलराउंडर को अपनी टीम में लिया है, चारों बेस्ट है, डार्सी शॉर्ट, बेन कटिंग, जेम्स वॉर्नर और मैट रेंशू। इस जो बिगेस्ट लीग है उसमें आपको ऑलराउंडर ही अच्छा परफॉर्म करते दिखेंगे। आप कोई भी टीम बनाए तो उसमें ऑलराउंडर को मिस ना करें। वहीं अगर बॉलिंग डिपार्टमेंट की बात करें तो बेन लॉगलिन, रेली मेरेडिथ और कयास अहमद को मैंने अपनी टीम में लिया है। यहाँ से अगर चॉइस की बात करूँ तो जहीर खान के साथ आप जा सकते हैं, क्लाइव रोज या स्कॉट बोलैंड दोनों में से कोई एक खेलेगा, मुझे ज़्यादा चांस स्कॉट बोलैंड के लग रहे हैं, तो आप स्कॉट बोलैंड के साथ भी जा सकते हैं। जोश लालोर को भी आप अपनी टीम में ले सकते हैं। तो बात करते हैं कैप्टेंसी और वाइस कैप्टेंसी। तो मैंने अपनी कैप्टेंसी जो है डार्सी शॉर्ट को दी है, जो कि ओपन आएंगे और 1-2 ओवर बॉलिंग भी आपको फेंकते हुए नज़र आ जाएंगे। और वाइस कैप्टेंसी मैंने मैट रेंशू को दी है, जो कि एक कंसिस्टेंट परफॉर्मेंस दे रहे हैं, तो आपके लिए एक बेस्ट पिक साबित हो सकते हैं। वहीं आप चाहें तो वाइस कैप्टेंसी या कैप्टेंसी क्रिस लीन या टॉम बेंटन इन दोनों में से भी किसी एक को दे सकते हैं। ऑलराउंडर में से आप किसी को भी वाइस कैप्टेंसी दे सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें। और लास्ट मिनट का जो भी अपडेट है उसके लिए आप टेलीग्राम चैनल में जुड़ जाएं। वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें। थैंक यू।